आज कस्टमर की वजह से मुझे कोल्ड कफ हो गया। आज सुबह सुबह दिन की शुरुआत होती है सामान लगाने के साथ। सामान के साथ मैं इलेक्ट्रिकल वायर और होल्डर भी लाया था, क्योंकि मेरी जहाँ दुकान है वहाँ एक भी हार्डवेयर की शॉप नहीं है, तो मैं थोड़ा थोड़ा हार्डवेयर का सामान रखता हूँ। और मैं 1-1 किलो के नमकीन के पैकेट्स भी लाया था, जैसे लहसुन चूड़ा, केला वेफर, सिंग। ये सारे नमकीन के पैकेट को मैं आगे वाले कबर्ड में अरेंज करने लग जाता हूँ। फिर आज दोपहर के खाने में दाल चावल था, तो मैं फटाफट से दाल चावल खा लेता हूँ। फिर मैं खाना खाने के बाद में डॉक्टर के पास चला जाता हूँ कोल्ड कफ के लिए दवा। फिर मैं फटाफट से दवा खा लेता हूँ। उसके बाद में बालाजी वाले का वेफर आ गया था डब्बा भर के, तो मैं सारे वेफर्स हैंगर में हैंग कर देता हूँ।